everyone. We will start with some important topics for the first year anatomy. Actually क्या है कि यूनिवर्सिटी में आने वाले जो टॉपिक्स हैं वो अलग अलग यूनिवर्सिटी के कुछ स्पेसिफिक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं एंड जो आगे मैं इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स बताने जा रहा हूँ ये जनरल इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड इसमें ये भी होगा कि हम उन दो पार्ट ऑफ बीडीसी को किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। माय नेम इज अमन गुप्ता एंड आई एम फ्रॉम MBBS 2019 बैच एंड इन फर्स्ट पार्ट ऑफ एनाटॉमी we will start with the neuroanatomy and head and neck। अब न्यूरो एनाटॉमी में क्या है, न्यूरो एनाटॉमी में कैसे हमको स्टडी करनी है, स्टडी प्लान क्या होना चाहिए। तो न्यूरो एनाटॉमी में बेसिकली जो स्टार्ट करते हैं जनरल से वो ओनली डेवलपमेंट ऑफ ब्रेन से स्टार्ट करते हैं। हालांकि डेवलपमेंट ऑफ ब्रेन मोर ऑफ द वाइवा क्वेश्चन होता है और ये एग्ज़ाम में एज अ थ्योरी बहुत ही कम आता है। देन इसके बाद ब्रेन की डिफरेंट ट्रैक्ट्स लाइक मोटर एंड सेंसरी, इन ट्रैक्ट्स के बारे में और मिक्स इन ट्रैक्ट्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देन जो मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटी का फेवरेट क्वेश्चन है सर्किल ऑफ ब्लिस, क्या बेसिकली ब्लड सप्लाई ऑफ ब्रेन ही है एंड बहुत सरल है। यू हैव टू जस्ट सी वंस एंड यू विल रिमेंबर इट। फिर आता है क्रॉस सेक्शंस ऑफ द ब्रेन, ब्रेन की डिफरेंट पार्ट से क्रॉस सेक्शंस एज अ डायग्राम पूछ लिए जाते हैं लाइक मिड ब्रेन से, पॉन्स से, मेडुला से। अब इस वाले पार्ट को हम जो डायग्राम्स को जितनी बार, मोर ऑफ द डायग्राम वाला पार्ट है, जितनी बार हम रिवाइज करेंगे ये उतनी अच्छी तरह से हमको याद होगा। देन वेंट्रिकल्स ऑफ द ब्रेन में लेटरल वेंट्रिकल, थर्ड वेंट्रिकल एंड फोर्थ वेंट्रिकल, ये तीनों ही वेंट्रिकल इम्पॉर्टेंट है, लेकिन इसमें भी अगर हम बोलें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कौन है तो लेटरल एंड थर्ड वेंट्रिकल। देन इसके बाद आता है इंटरनल कैप्सूल, ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और हम देखेंगे कि कैसे जो है ये एक्चुअली बेसिकली न्यूरो एनाटॉमी जो है एक दूसरे से कनेक्टेड है बहुत ज़्यादा। तो इफ़ यू गॉट टू नो कि ओके सिंपल टर्मिनोलॉजी से स्टार्ट करेंगे और हम बेसिक चीज़ें अपनी क्लियर होंगी तो हमको सब चीज़ समझ में आएगी, ठीक है। तो इंटरनल कैप्सूल है। देन कुछ क्रेनियल नर्व्स जो एग्ज़ाम्स में पूछी जा सकती हैं, एक्चुअली यूनिवर्सिटी वाइज ये डिफ़र करती हैं लेकिन फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट हैं, वो हैं अपनी वेगस नर्व, फेशियल नर्व, ये जो वेगस नर्व यानी 10th नर्व हो गई और ये 7th नर्व और 11th नर्व। कुछ यूनिवर्सिटी 8th नर्व भी पूछते हैं। देन स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड जनरल ओवरव्यू कि स्पाइनल कॉर्ड के जो कई बार डायग्राम आ जाता है क्रॉस सेक्शन कि किस पार्ट में कौन सी ट्रैक्ट जा रही है, क्या कैसा हो रहा है, और एक जनरल ओवरव्यू। तो ये है मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा भी इम्पॉर्टेंट है लेकिन दीज आर सम ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। देन न्यूरो एनाटॉमी में ये इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ में आते हैं। फिर आता अपना हेड एंड नेक। हेड एंड नेक में हम अगर अकॉर्डिंग टू द बीडीसी जाएं तो
फर्स्ट पार्ट में जो चैप्टर वाइज स्टार्ट करते हैं, जो इंट्रोडक्शन टू ऑस्टियोलॉजी, ये मोर ऑफ वाइवा पार्ट, मोर ऑफ वाइवा पार्ट है। और इससे जो फोरामेन ऑफ स्कल जो होते हैं उससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और इसको याद करने का बहुत ही सिंपल तरीका है ना, वी विल डिस्कस इट लेटर। एंड देन स्कैल्प, टेम्पल एंड फेस चैप्टर में स्कैल्प, इसकी ब्लड सप्लाई, नर्व सप्लाई क्या होता है, बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं सब। ब्लड एंड नर्व सप्लाई ऑफ द फेस, लैक्राइमल अपरेटस, ठीक है, ये 3 इंपॉर्टेंट हैं इस चैप्टर में। दैन डेवलपमेंट ऑफ द फेस जो है मोर ऑफ द वाइवा क्वेश्चन, जिसमें आता है क्लेफ्ट पैलेट, वगैरह के, और हेयर लिप एंड फेशियल एनामोलीज, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। देन इसके बाद साइड ऑफ द नेक की बात करें तो साइड ऑफ द नेक में क्या है, इन्वेस्टिंग लेयर्स। इन्वेस्टिंग लेयर का एक अगर प्रॉपर एक वीडियो जब बनाएंगे तो उसमें आप देखेंगे एक ही वीडियो में सारी इन्वेस्टिंग लेयर्स लाइक प्रीट्रैकियल, पैरावर्टिब्रल, फेसिया, सब एक में ही आ जाएगा। देन इसके बाद आता है कैरोटिड सीथ, कवरिंग अराउंड द जो नेक होती है, जिसमें इम्पॉर्टेंट आर्टरी और वेन्स वगैरह क्या कैसे कवर्ड होती हैं इसके बारे में, ठीक है। देन फिर आते हैं एंटीरियर ट्रायंगल ऑफ द नेक। एक्चुअली ट्रायंगल्स जो नेक में बनते हैं डिफरेंट मसल्स के क्रॉस सेक्शन से या फिर डिफरेंट मसल्स जो जा रही होते हैं, तो वो सारी चीज़ें एक ट्रायंगल बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें इम्पॉर्टेंट है कैरोटिड ट्रायंगल, वो सब एक ही, जब एक डायग्राम होगा, वन डायग्राम, एक डायग्राम में सारी ऑल द ट्रायंगल ऑफ नेक कवर हो जाएंगे, ठीक है। और स्पेसिफिकली कई बार एग्जाम में कोई एक ट्रायंगल लेकर बोल दिया जाता है, लाइक कैरोटिड ट्रायंगल हो गया, पैरोटिड रीजन हो गया, कैरोटिड ट्रायंगल हो गया। देन इसके पैरोटिड रीजन पे हम आते हैं तो पैरोटिड ग्लैंड, पैरोटिड डक्ट, ये दो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर टेम्पोरल एंड इंफ्रा टेम्पोरल रीजन में मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये वाइवा में भी पूछ लिया जाता है क्वेश्चन और एग्जाम में भी आ जा नेमिंग में आ जाता है, चलो ओनली नेम लिखने के लिए बोल दिया जाता है। मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन, इसकी 2 चीज़ें हैं, नर्व सप्लाई और ब्लड सप्लाई, मोर ऑफ द चीज़ें इसकी नर्व सप्लाई पूछी जाती है। और इसमें टेम्पेरो मैंडिबुलर जॉइंट भी पूछा जाता है इस चैप्टर में, टेम्पोरल एंड इंफ्रा टेम्पोरल में। ओटिक गैंग्लियन लेस इम्पॉर्टेंट, बट हाँ कभी कभी पूछ लिया जाता है, बट इट्स लेस इम्पॉर्टेंट। साइड ऑफ द नेक में आते हैं थायराइड ग्लैंड, ये तो इतनी बार जब पढ़ते हैं तो थायराइड ग्लैंड तो अपने मन से याद हो ही जाती है। देन इंटरनल कैरोटिड आर्टरी एंड वेगस नर्व, एक्सेसरी नर्व। क्रेनियल कैविटी में साइनस, वेनस साइनसेस ऑफ द ड्यूरोमीटर, ये क्या है, ये जितने भी अपने साइनसेस हैं, कैवर्नस साइनस, स्ट्रेट साइनस, सजाइटल साइनस, इन सब कुछ पहली बार समझेंगे साइनसेस होते क्या हैं। एंड इसमें भी इम्पॉर्टेंट कैवर्नस साइनस एग्जाम्स में पूछा जाता है। फिर इसके बाद कंटेंट ऑफ ऑर्बिट में एक्स्ट्रा ऑक्यूलर मसल पूछा जाता है, एंड माउथ एंड फेरिक्स में सॉफ्ट पैलेट एंड हार्ड पैलेट, एंड वाल्डियर लिम्फेटिक रिंग एंड पैलेटाइन टॉन्सिल। नेक्स्ट जो अपना बचा है वो है जो एक चैप्टर ही है, नोज, पैरानाइजल साइनसेस एंड टेरिगोपैलेटाइन। ये सारी चीज़ें अंडर वन वीडियो आई वुड ट्राई टू कंप्लीट, ओके, अंडर वन वीडियो एंड 1 or 2 डायग्राम। nasal septum, lateral wall of nose, larynx, tongue का डेवलपमेंट, मसल्स, ब्लड सप्लाई,
ब्लड एंड नर्व सप्लाई, एंड ईयर में भी है। ईयर की एनाटमी लाइक मिडिल ईयर एनाटमी कई बार पूछी जाती है, इट्स इम्पॉर्टेंट। एंड आई बॉल लाइक इसकी मसल्स एंड नर्व सप्लाई एंड blood supply. So this is all from my side. Thank you. Signing off.